अस्सलामुअलैकुम हमारे प्यारे व्यूअर्स। आज हम बनाने वाले हैं चिकन पॉपकॉर्न। तो चलिए प्रोसीजर शुरू करते हैं। हमारे पास ये देखिए एक चिकन का ब्रेस्ट पीस है जो तकरीबन 350 ग्राम है। इसको हम अच्छी तरह क्लीन करके छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने चिकन ब्रेस्ट को छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। अब हम इन चिकन पीसेस को धोएंगे। ही हम 2 और बार धोएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने चिकन को एक बाउल में रख लिया है मैरिनेशन के लिए। अब हम मैरिनेशन के लिए लेस देन 1/4 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट लेंगे और अब हम ऐड करेंगे 1/2 टीस्पून नमक। अब हम ऐड करेंगे 1/2 टीस्पून चिली पाउडर। अब हम ऐड करेंगे पिंच ऑफ टर्मरिक। अब हम ऐड करेंगे पिंच ऑफ ब्लैक पेपर पाउडर। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1/4 लेमन जूस। हम इसमें शामिल करेंगे 1/2 टीस्पून चिली सॉस। ऐड करेंगे 1/2 टीस्पून टोमेटो केचप और हम ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 एग। अब ये सब को अच्छी तरह मिक्स करके 10 मिनट के लिए छोड़ दें। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। अब हम इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही रखेंगे। अब हम कोटिंग की तैयारी करेंगे। कोटिंग के लिए हम लेंगे 1 कप मैदा या ऑल पर्पस फ्लावर। हमने यहाँ पर 1 कप मैदा लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1/2 टीस्पून चिली पाउडर और हम ऐड करेंगे 1/2 टीस्पून नमक। अच्छी सी यूनिफॉर्मिटी के लिए आप मिक्स कर लें। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने इसे मिक्स कर लिया है और ये बहुत अच्छी यूनिफॉर्मिटी से मिक्स हो चुका है। 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम चिकन पीस को निकालकर कोटिंग में इस तरह कोट करेंगे। ऐसे आपको कोट करना है। इसी तरीके से आप सारे पीसेस करें। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने पूरे चिकन पीसेस को कोट कर लिया है। हमने साथ साथ एक फ्राइंग पैन में ऑयल लेकर मीडियम हॉट करने स्टव पर रख दिया है। हमारा ऑयल मीडियम हॉट हो चुका है। अगर हम हाथ रखकर देखें तो हमें वार्म फील होना चाहिए। इसका मतलब है कि ऑयल गरम हो चुका है। हम चिकन को 5 से 7 मिनट के लिए फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं कि चिकन फ्राई हो रहे हैं। तो हमने एक प्लेट में टिश्यू पेपर डालकर चिकन डालने के लिए रख दिया है। अब हम चिकन डालेंगे। आप देख सकते हैं चिकन पॉपकॉर्न बहुत अच्छे दिख रहे हैं। ऐसे ही पूरे चिकन के पीसेस को फ्राई करेंगे। देखिए माशाल्लाह ये बिल्कुल रेडी है सर्विंग के लिए। ये आप केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आपने देखा कितना आसानी से हमने
हेल्थी चिकन पॉपकॉर्न बना लिया। तो किस बात का इंतजार है, चलिए आप भी यह बनाइए, खाइए और खिलाइए। अपना फीडबैक भी शेयर करना मत भूलिए। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखना, दुआओं में याद रखना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।